सबसे पहले मैं माँ से ये 2 लाइन शुरू करूंगा कि मौत हमेशा जिंदगी का पीछा करता है। मौत हमेशा जिंदगी का पीछा करता है। ये मेरी माँ की दुआ है कि वो मुझे छूने से डरता है। अब ये मेरे जिंदगी का कुछ रियलिटी है जो शायर के तौर पर पेश कर रहा हूँ कि जिंदगी का मंजिल तो कहीं और था, कमबख्त राह ही मोहब्बत का मिल गई। जिंदगी का मंजिल तो कहीं और था, कमबख्त राह ही मोहब्बत का मिल गई। बादशाह बनने का शौक मुझे भी था, बेशक बेगम ही बेवफा निकल गई। मेरी जिंदगी उसकी जुल्फों की छाँव में थी। मेरी जिंदगी उसकी जुल्फों की छाँव में थी। मेरी वाली मेरी ही गांव की थी। मेरे घर के सामने ही उसका घर था और मोहब्बत बेहद था। सुबह सुबह उठकर उससे नजरें मिलाना, रात की उसका चेहरा देखकर सोना, ऐसा मोहब्बत का असर था। खुदा का शुक्र था कि मेरे मोहब्बत इतने करीब था। यार लाजवाब मेरा नसीब था। पर ना जाने इश्क में क्या कसूर होने लगा, दिल टूटकर चकनाचूर होने लगा। जो रात दिन रहते थे नजरों के सामने, वही नजरों से दूर होने लगा। वो जान जान ही कहती थी और आज यही जान पराई हो गई। हकीकत से रूबरू होता जब तक उसकी कहीं और सगाई हो गई। जिसे सौंप दिया था दिल की हर धड़कन, वहीं छोड़ गई मुझे मोहब्बत की राहों में। सारा दुनिया शामिल हुआ था, एक मैं ही शामिल नहीं था उसके बारातों में। मेरी महबूब की डोली मेरी गली से होकर गुजरी, ये दिल ही जानता है कि दिल पे क्या गुजरी। मेरी महबूब की डोली मेरी गली से होकर गुजरी, ये दिल ही जानता है दिल पे क्या गुजरी। वो मेरे मोहब्बत को दुल्हन बना के ले गया है। जाकर कोई यार उससे कह दो जरा संभाल के रखे, किसी के जिस्म से जान लाया है। आगे कि मेरी मोहब्बत नादान है, वो मिलने से पहले डरती बहुत है। उसे सीने से लगाओ तो उसका दिल धड़कता बहुत है। मेरी मोहब्बत नादान है, वो मिलने से पहले डरता बहुत है। उसे सीने से लगाओ तो उसका दिल धड़कता बहुत है। कोई उसके जाके रकीब के समझा दो, आसानी से मिल गई है तो मिट्टी का खिलौना ना समझ ले। वो किसी के लिए पूरी कायनात है और उसे पाने के लिए उसका आशिक आज भी तड़पता बहुत है। कि अब फर्स्ट नाइट में जो होता है क्या क्या ख्याल आता है उसके, कि ना जाने उसको अब मेरी याद आती होगी कि नहीं आती होगी। जो मेरे सीने से लगती थी अपने साजन की बाहों में कैसे लिपट जाती होगी। कि ना जाने अब उसको मेरी याद आती होगी कि नहीं आती होगी। जो मेरे सीने से लगती थी वो अपने साजन की बाहों में कैसे लिपट जाती होगी। खैर छोड़ो ये सब बातें, हाँ पर एक जरूर बात उसको सताती होगी। उससे बात किए बिना मुझे नींद नहीं आता था। ये बातें अक्सर उसको रात तक जगाती होगी। कि अब तो सब कुछ बदल गया है। 2-4 दिन खातिर मायके आती है, फिर से ससुरा को लौट जाती है। अब तो सब कुछ बदल गया है। 2-3 दिन खातिर मायके आती है, फिर से ससुरा लौट जाती है। उसको क्या पता है जब भी देखता हूं उसके घर के तरफ वो कितनी याद आती है। मेरी ही गलियारा मुझे अच्छा नहीं लगता जब वो मेरे गली को नजर नहीं आती है। कि उसके गली से गुजरने पर मेरा पांव डगमगाने लगता है। कि सुनिएगा कि हद से ज्यादा भी कभी कभी उसकी यादें आने लगता है। उसके गली से गुजरने पर मेरे पांव डगमगाने लगता है। दिल अचानक थम सा जाता है, जैसे उसी का पिंजरे का परिंदा है। उसकी तो शादी हो गई, वो तो कब का ससुराल चली गई, पर उसकी एहसास उसकी मोहब्बत आज भी उसके गली में जिंदा है। कहना चाहूंगा कि माना कि वो सब कुछ भूल जाएगी, जितने भी मेरे साथ खुशियों का पल जिया है। माना कि वो सब कुछ भूल जाएगी, जितने भी मेरे साथ खुशियों का पल जिया है, फिर भी उसके सीने में एक दिन याद बन के उतर जाऊंगा। जिस दिन उसके बच्चे पूछेंगे मम्मी तुमने भी किसी से प्यार किया है। एक अंतिम शायरी की, मेरे नजर से देखो इश्क करना खता ही है। मेरे नजर से देखो इश्क करना खता ही है। वो किसी और की महबूब हो सकती है, मेरे लिए तो बेवफा ही है। और अंतिम एक शायरी करना चाहूंगा, मात्र एक बार कि किस पे अब यकीन किया जाए, पल भर में यहाँ रिश्ता नाता बदल जाता है। किस पे यकीन किया जाए,
पल भर में यहाँ रिश्ता नाता बदल जाता है। मोहब्बत करके ऐसे बदल जाते हैं लोग, जैसे वादा करके कोई नेता बदल जाता है। अंतिम शुक्रिया।